मैं आपको अपने चैनल बेहतर खुश आमदी कहती हूँ अजय इस्लाम पहला प्रचार दो हज़ार बाईस के क्वेश्चन आपकी खिदमत में पेश करती हूँ शिकारी जानवर से शिकार करने की शराब कौन कौन सी है ये दो टॉपिक थे साढ़े सात नंबर के थे इस क्वेश्चन को लिखने से पहले आपने ये कौन से सूरत से लिया था सूरत से तो आपने शुरू में इसका थोड़ा सा सूरत का तारफ़ बताना है। हैदे के लफज मैंने दस्तर खान है तरतीब के लिहाज से सूरत मुदा का पाँचवा नंबर है रकू और एक सौ बीस आयात है हिजरत के बाद नाजिल हुई इसलिए इसको मदनी सूरत में शामिल किया जाता है सूरतमु का तारफ़ करने के बाद जो आपको टॉपिक दिया है आपने फिर उसकी तफसी से वजाहत करनी है समेत और कनों पाक आयात का हवाले भी बीच में लाजमी देने इससे आपके पेपर में अच्छे नंबर आएंगे शिकार के मतलब हकाम इस्लाम एक मकमल जैब हयात है और बहुत वसूत वाला दीन है इसकी तमाम तलिम इंसानी फितरत के मुताबिक है और इसमें एक कानून भी ऐसा नहीं है जो इंसानी फितरत के खिलाफ हो या इसमें किसी किस्म की कोई तंगी पाई जाती हो हलाल जानवर के ब करने की हलालत और हरमत में इस्लाम सिर्फ यहाँ तक महदूद नहीं रहता ये सिर्फ़ इस हलाल जानवर के ब्बा को दुरुस्त तस्लीम करें शिकारी जानवर के नाम यानी जो शिकारी जानवर शिकार करके आए जिसका खाना हलाल है उनके नाम है कुत्ता चीता बास। शिकारी जानवर से शिकार करने की शरात अब आपका ये टॉपिक इतना आया हुआ था पेपर में साढ़े सात नंबर के दोनों टॉपिक करने थे तो आपने इसको सिर्फ यहीं से नहीं डिफाइन कर लेना सिर्फ इसकी शरात लिखेंगे तो आपका ये क्वेश्चन बहुत शॉर्ट बन जाएगा आपके कुछ बीच में मिस्टेक नहीं करेंगे कुछ आपने शॉर्ट लिखा होगा तो आपके पेपर में अच्छे मार्क्स नहीं आएंगे तो इसलिए आपने पहले ज्योतिमादा का तारफ लिखना है बीच में फिर आपने इसके मतलब अहकमान बताना है फिर उसके बाद आपने इसके मतलब बताना है कि किन किन जानवरों के जरिए शिकार करना हलाल है इसके बाद फिर आपने इस क्वेश्चन को डिफाइन करना है शिकारी जानवर सिखाया हो यानी इसकी तरबियत की गई हो ऐसे शिकार पर जब छोड़ा जाए तो वो शिकार पकड़ कर जुलाए वो उसमें से उसने क्या किया खाया ना हो शिकारी जानवर छोड़ते वक्त अल्लाह का नाम लिया जा जाए मिसाल शिकारी जानवर को जब छोड़ा जाए तो बिसम्ला ज़रूर पढ़ने चाहिए शिकारी जानवर को शिकार कर लेना ही इसका नतीजा है अगर सिखाया हुआ शिकारी जानवर जिंदा शिकार पकड़ कर ले आए तो इसे ब्बा करना वाजिब है अगर किसी शिकार पर सिखाया हुआ जानवर किसी दूसरे जानवर के साथ शामिल हो जाए तो इस जानवर का शिकार खाना हराम है अगर शिकारी जानवर ने शिकार में कुछ खा लिया तो उसका खाना हराम है शिकारी जानवर की खसूसियात सिखाया हुआ जानवर की खसूसियत यह होती है कि वो जिस जानवर का शिकार करता है से आम दरिंदों की तरह पार नहीं खाता बल्कि अपने मालिक के लिए पकड़ कर लाता है यही वजह है कि आम दरिंदों का फारा हुआ जानवर हराम है जबकि सिखाए हुए दरिंदों का शिकार हलाल है अलत हराम में शिकार ताला ने नेतृत हराम में शिकार करना मने फरमाया है इस्लाम के चुपाए और परिंदे वगैरह के शिकार की इजाज़त देता है जैसे कि इर्शाद लकुम बही अनाम यानी तुम्हारे लिए मशी चौपाए हलाल किए जाते हैं लेकिन बास मौक़ों पर जानवरों का शिकार करना या मारना हराम करार दिया गया है मसलन, मसलन हराम की हालत में शिकार करने की इजाजत नहीं है जिसका सबूत पाक की इस आया है तरजुमा मगर हालत हराम में शिकार हलाल ना समझना चुनाचार जानवर ख्वाबेश या फालतू हालत हराम में इसका शिकार करना मना है शादी रबानी तला है ए ईमान वालों हालत हराम में शिकार ना मारो सलाह देविया के मौके पर जब कि यह हुक्म भेजा गया था तो शिकार इस वक्त इस कदर करीब और कसीर थे कि हाथों और तीरों से मारे जा सकते थे मगर असाब रसूल ने यह साबित कर दिखाया कि अल्लाह के इम्तहान में इनके मुकाबल दुनिया की कोई कौम कामयाब नहीं हो सकती अलत हराम में शिकार करने पर सजा हर कोई शख्स हैराम की हालत में जान बूझ कर या भूल कर शिकार करता है तो इसकी सजा अल्लाह ताला ने सुरतुलुमाह में यूँ बयान फरमाई जो कोई किसी जानवर को कोलत हराम में मारे तो इसमें से या जानबूझकर तो इसका बदला है इस मारे हुए के बदले मवेशी में जो तजावज़ करे तो इसमें से दो मुताबिर आदमी मुबारक का मफहम यह है कि जो शिकार बतौर नजराना वो खाना काबा पहुंचाएगा या इस पर कफारा है चने दीमों को खाना खिलाना या इसके बदले रोज़े रखना ताकि वो चक्के सदा अपने काम की माफ़ कर देता है। अल्लाह जो इसने पहले किया और जो वो फिर करेगा तो अल्लाह इससे बदला लेगा और अल्लाह ज़बरदस्त बदला लेने वाला है अलत हराम में दरिया का शिकार श्रोतलमादा में अल्लाह ताला ने हराम की हालत में अलबत्त हराम में दरिया का शिकार श्रोत में अल्लाह ने हराम की हालत में अलबत् दरियाए जानवर के शिकार की इजाजत दी है फौज यह मछली इसने खुद पकड़ी या इसको दरिया से नहीं पकड़ी बल्कि दरिया के किनारे से बाहर मिली थी जैसे कि इर्शाद रबानी ताला है हलाल हुआ तुम्हारे लिए शिकार दरिया का और दरिया का खाना तुम्हारे फायदे के लिए है और सब मुसाफरों के लिए इसी सवाल का दूसरा जूस इस इस्लामी सजाओं का फलसफाई की तारीफ लोहत में दो चीज़ों के दरमियान फसल करने वाली चीज़ को कहते हैं इसी तरह किसी चीज़ की इंतहा भी इस चीज़ की हद कहलाती है असलाई शरह में हद की तारीफ हद की जमा हदूद है ये लफ्ज़ कुरान में कई जगह पर आया है इस कार मायने है काम है खद और तजील में फ़र्क हद और तजील में फ़र्क यह है कि हद को हक कहा जाता है इसमें बंदा कोई तशरीफ नहीं कर सकता तशरीफ का मतलब है कोई तब्दीली नहीं कर सकता तजुर को कूक इबाद कहा जाता है क्योंकि बंदा इसे माफ़ कर सकता है कमी और ज्यादा भी मौका हालात और जुर्म की नोयीत के अतबार से सजा की नोयत बदली जा सकती है कुरानी हदूद कुरानी हदूद मतजल है हद जना हद कज़फ हद सरका हद ख़मर जना की सज़ा का बयान कुरान पाक में उशाद है यानी जिना करने वाली औरत और जिना करने वाला मर्द हुक्म यह है कि इन दोनों में से हर एक को कोड़े लगाओ अदे कसफ़ का बयान और जो लोग पाक दामन औरतों पर तो मत लगाए फिर चार गवाह ना लाए तो असी कोड़े लगाओ शराब नोशी की सजा फ्रेन पाक में शराब नोशी की कोई सजा नहीं लेकिन हदीस से जाहिर होता है कि आदि नबी में कोई सजा मुतिन ना थी फिर पटाई का हुक्म था कि आप सल्लम ने फरमाया करते थे तबूर तारो से रिवायत है कि एक शराबी को आप सलील वसम की खिदमत में लाया गया जिसका जुर्म साबित था तो आपली सल्लम ने सबक राम रजर तारो को हुक्म दिया यानी इसकी पटाई करो बस अब में से कोई इसे हाथ से, हाँ से मारने लगा तो कोई अपने जूतों से कोई अपने कपड़ों से के अहद में सजा हजरत अबू बकर सदीक रजलदानों के अहल खिलाफत और हजम फारुक रजल्दारानों के इब्तदाई दौर में शराब नोशी की सजा चालीस कोरें थी लेकिन जब मुकदमा ज़्यादा आने लगे तो हजरतमर फ़ारूक रजल्दारानों ने सबक्राम रजानों के मशरे से इसकी सजा अस्सी कोरें मुकर की चोरी पर हथ की सजा तर्जुमा और चो चोर मर्द और चोर औरत तो इनकी सजा का हुक्म यह है कि इन दोनों के हाथ काट दो डाका पर अदे शर् तर्जुमा इनकी सजा जो अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जंग करते हैं और मुल्क में फसाद फैलाते हैं सिर्फ यही है कि वो कत्ल किया जाए या रूली पर लटका दिए जाए या इनके हाथ और पाँव मुखालफ अतराफ से काट दिए जाए या इनको कैद किया जाए इस्लामी हदूद का फलसफा इस्लाम में सजा का मकसद और जो हदूद का नफाज बेरहमी या इंतकाम की बिना पार नहीं है बल्कि अवामनास की सलाह के लिए मुकर की गई है और इसका मकसद लोगों को इन बातों से रोका जाए जो दूसरों के लिए तकलीफ दे मना की हद से नस्ब महफूज हो जाता है चोरी की हद से माल महफूज शराब की हद से अक्ल महफूज हो जाती है इस इसी अदल इज़माई के लिए तो इस्लाम ने हाथ की सजा सब के लिए यकस रखी है और अगर कोई किसी जुर्म में पकड़ा जाए तो इस्लाम ने सब के लिए यकसर सजा मुक्र की जाए वो हमीर हो या गरीब ने वाला वाक्य भी लिखना हैं कि आप वसल्लम फरमाते हैं कि पिछली को में महज इसलिए तबाह हो चुकी थी कि वो सजा के नाफिस में बड़े तबकों को छोड़ देती थी और छोटे तबकों को इसका निशाना बनाती थी कसम है इस पाक की जिसके कब्जे में मेरी जान है अगर मेरी बेटी फातिमा भी चोरी के जरूर में गिरफ्तार होती तो मैं इसको भी कुरानी हुक्म के मुताबिक सजा दूँगा और इसका हाथ काट दूँगा फिर में अल्लाह से दवा है कि हमें दीन इस्लाम पर चलने की अता फ़ीकरमायें और हमें आखिरत की कामयाबी के साथ दुनिया की कामयाबी से भी हम किरारा ताफरमए अगर सांसों ने वफा की तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे हाफिज़